असलकम वेलकम टू माई चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज मैं आपके लिए लाई हूँ चिकन ही चिकन की बहुत ही ज़्यादा स्पेशल जो है रेसिपी चिकन कड़ी इसके लिए जो मुझे चीज़ें दरकार थी उसकी मैंने तैयारी कर ली है तो इस आपका किचन में टाइम जो है कम हो जाता है फिर आप इसकी तैयारी पहले कर लीजिएगा तो कम से कम टाइम जो है किचन में आप गुजार सकते हैं इसे तो इसके लिए मैंने जो है घी शामिल की है पतीली में एक कप घी थोड़ा ज़्यादा रहता है आप अगर ज़्यादा ही हेल्थ कॉन्शियस हैं तो कम कर लीजिएगा लेकिन जो देसी खाने हैं ना वो तरी के बगैर अच्छे नहीं लगते अच्छी तरी उसके ऊपर हो तब भी उसकी खूबसूरती जो है उसका टेक्सचर आता है निकल कर तो मैंने प्याज चॉप किए हुए थे वो शामिल कर दिए जब घी गर्म हो गया अब हम इसको अच्छा सा एक गोल्डन सा कलर देंगे ये देखें अच्छी सी इसकी बुनाई की है मैंने आप चाहें तो इसको पहले हल्का सा हल्के बड़े बड़े पीस करके प्याज के उनको फ्राई करके अगर आपको बिल्कुल ज़्यादा ही वो प्यूरी सी खानी है तो आप उसको ब्लेंड कर लीजिएगा लेकिन ये इस तरह जो ग्रेवी तैयार होती है उसकी उसका जायका बहुत ज़्यादा अलग होता है डिफरेंट होता है अच्छी सी बुनाई हो जाती है ये बुनाई में इसकी हमने मसाला तैयार कर लेना है इसके बाद जैसे प्याज जो है वो गोल्डन उस पर कलर आया मैंने इसमें चिकन शामिल कर दिया तकरीबन आधा किलो ये चिकन है तो इसका मैं अब कलर चेंज होने तक इसकी बुनाई करूँगी साथ ही जैसे ही चिकन थोड़ी सी बुनाई होने लगी है लहसुन अदरक साथ ही शामिल कर दिया ताकि उसकी भी बुनाई हो जाए उसकी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और लहसुन अदरक डालते ही खुशबू आती है बहुत अच्छी लगती है लहसुन अदरक की इसकी बुनाई करेंगे इसका भी कलर चेंज होने लग गया है चिकन जो है वो वाइट कलर का हो चुका है तो इसके साथ ही हम टमाटर और हरी मिर्चें शामिल कर दी हैं काट के जो, इसको जो है मैंने चॉप नहीं किया ना इसका पेस्ट बनाया ऐसे ही शामिल कर इसके फ्लेवर जो है फ्रेश है, बहुत अच्छा आता है हरी मिर्च का तो पानी भी शामिल नहीं कर रही अभी टमाटरों का पानी निकल आएगा तो आस्ता आस्ता इसकी बनाई होती जाएगी और जो मसाले हैं मसाले की बुनाई तब तक कंप्लीट नहीं होती जब तक ये जो मसाला है इसकी ग्रेवी जो है ना वो तेल ना छोड़ दे और ये एक कहते हैं यकजान ना हो जाए ये टमाटर प्याज वगैरह ये एक हो जाते हैं तो इसका मतलब है जो मसाला है हमारा उसकी बुनाई हो चुकी है अच्छे से मैं जो दही में मसाले कुछ स्पाइसी शामिल कर रही हूँ कैप्शन में मिल जाएंगे आपको तो दही में शामिल करने का मकसद यही है कि अच्छी सी जो है वो ग्रेवी बने दही फटे ना और मसाले जो हैं वो डालते जब हम डायरेक्ट डालते हैं तो कुछ जल जाते हैं उनका फ्लेवर जो है वो ख़राब हो सकता है लेकिन ऐसे शामिल करने से उनका जो फ्लेवर है वो ख़राब नहीं होगा ठीक रहेगा जलेंगे नहीं और पानी शामिल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी अभी हमें टमाटरों का पानी काफ़ी निकल आया था मैंने टमाटरों के छिलके हमेशा रिमूव करके शामिल करती हूँ बहुत ये सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं तो आप छिलके इनके इजीली उतर जाते हैं आप इसको चूल्हे के ऊपर हल्का सा सेक देंगे तो इजीली उतर जाएंगे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे कुछ आप कर लिया करें और सेहतमंद रहते हैं और घर का खाना तो वैसे भी बहुत अच्छा होता है आपको पता होता है अपने अपने सामने तैयार किया होता है क्या क्या चीज़ें शामिल की हैं ये देखिए कैसे अच्छी से ये जो है अभी स्पाइसी ऐड नहीं किए और अभी से कितनी ये हमारी अच्छी रेसिपी टेम्पटिंग रेसिपी लग रही है आजकल तो अफवाहें बहुत ज़्यादा आ रही हैं तो बेहतर है आप घर पर बनाएं खाना और इंजॉय करें इसके बाद मैंने जो ये मिक्सचर बनाया था दही वगैरह का वो शामिल कर दिया इसमें और ये देख ये शामिल करने के बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि वो जो दही है वो अच्छे से सारे मसाले में मिक्स हो जाए वो टेम्परेचर उसका आप हमेशा कभी भी फ्रिज से डायरेक्ट निकाल के दही शामिल ना करें कुछ देर उसको बाय रूम टेम्परेचर पर आने दें इससे भी वो फटता नहीं है दही अक्सर यही होता है कि वो ग्रेवी में शामिल करें तो दही जो अपना पानी छोड़ देता है तो सही नहीं होता वो तो जब वो टेम्परेचर उसका सही होगा अगर आपने फ्रिज से निकाल कर करना है तो ये गरम गरम मसाला पहले आप किसी उसी दही वाली कटोरी में शामिल करके मिक्स कर लें उसके बाद मसाले को फिर इसमें दही वाला जो है उसमें शामिल कर दें उससे भी ये नहीं होता आप देखें इसकी लुक चेक करें कितनी अच्छी लग रही है अभी जो जिस में मैंने कटोरी में दही और मसाले मिक्स किए थे उसमें पानी डाल के वो शामिल कर दिया ताकि ज़ाया ना हो कुछ भी ये देसी है हमारे घरों में ऐसे ही चिकन बनता है जब कोई गेस्ट वग़ैरह आ जाते हैं और इसका जो जायका होता है वो लाजवाब कमाल इसके आगे सारी कढ़ाई वगैरह कुछ भी नहीं बहुत टेस्टी और बिल्कुल सिंपल तरीके से आपके घर में मौजूद जो है वो स्पाइसी से ही ये तैयार हो जाती है देखिए मैं बुनाई कर रही हूँ इसकी और जो है वो भी छोड़ दिया है इसने मसाले ने अब जितना आपको पानी की जरूरत हो तो हल्की सी ग्रेवी रखनी है ज़्यादा हमें इसको जो है पतला नहीं करना है अगर फैमिली बढ़ी है तो आप कुछ आलू शामिल करके हल्का सा मसाला सा रख लें कम खा लें अच्छा अच्छी खुराक खाएं कभी कभी ना इंजॉय कर लेना चाहिए जिंदगी पानी शामिल करके इसको हल्की आँच पर ज़्यादा पानी नहीं मैं शामिल किया था जितनी मुझे ग्रेवी चाहिए थी उतना पानी शामिल किया और आँच को कम करके इसको मैंने ढक्कन लगा दिया था बहुत कम ताकि चिकन भी जो अच्छे से गल जाए और मसाला ये देखिए आप चेक करें मसाला ये भी अच्छे से जो है टमाटर वग़ैरह जो कसर रह गई है कि ये वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और मसाले जो फ्लेवर है और ज़्यादा मसालों का वो निकल कर आ जाए ग्रेवी में ये देखें चेक करें अब ये बबल्स आने ये बहुत कम हो गए हैं इसका मतलब है ये हमारी जो है तैयार है हांडी तो अगर ये झाग वग़ैरह ज़्यादा हो तो इसका मतलब ये हमारा अभी शोरबा कच्चा है इसमें दही ये मैंने हरा धनिया शामिल किया देखें कितना ज़्यादा ये फ्रेश सालन लगता है मेरी अम्मी बनाती थी जब मेहमान वगैरह आते हमारे घर में ऐसे ही बनता है इसके ऊपर आप हल्की सी अगर कसूरी मेथी शामिल कर देंगे तो ये बहुत ज़्यादा और भी टेस्टी लगता है ऐसे लगता है जैसे ये देगी कौरमा हो शादियों वाला मज़ेदार किस्म का चिकन करी बनकर तैयार है आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा हाफिज़